ये एक प्यारा सा पौधा है। इसमें पिंक कलर के प्यारे प्यारे फूल खिलते हैं, वो भी गुच्छों में। आप इसमें जितनी भी डालियाँ देख पा रहे हैं उन सभी में प्यारे प्यारे पिंक कलर के गुच्छों में फूल खिलेंगे। इसमें सारी डालियों पे कलियाँ हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। ये सब धीरे धीरे खिलेंगे और ये पूरा पौधा एकदम गुलाबी दिखने लगेगा, बहुत ही सुंदर लगेगा फिर। हाँ, वैसे मुझे इसका नाम नहीं पता, तो आप लोग सब प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि इस पौधे का नाम क्या है। और अगर अच्छा लगे तो आप भी अपने घर में ज़रूर लगाना। थैंक यू।